મહારાષ્ટ્રના તલાસરીના શિવસેનાના નેતા અશોક ગોડીના અપહરણનો મામલાનો રેલી ગુજરાત સુધી પહોંચ્યો છે રાજકીય અગ્રણી અશોક ગોડીનો મૃતદેહ ગુજરાતના ભિલાડ નજીકથી મળી આવ્યો એક ક્વોરીની પચાસ ફૂટ ઊંડી ખાણમાંથી કાઢવામાં આવેલી કારની ડિક્કીમાં મૃતદેહ મુકાયેલો હતો ક્રેનની મદદથી કારને બહાર કઢાઈ હતી અગિયાર દિવસ અગાઉ મૃતક અશોક દોડીની અપહરણની ફરિયાદ દાખલ થઈ હતી महाराष्ट्र पुलिस अत्यार आरोपियों की धरपकड़ कर प्राथमिक तपास में चौकनासो मृतक अशोक दौड़ी सगा भाई जवतरू रच से जो लापता हुए थे उसके बाद हमने एक केस दाखिल किया था हमने जो टेक्निकल एविडेंस है उसके आधार पे तपास किया है और चार आरोपी को पहले ही दो चार दिन में अटक किया था उनके पास से जो भी इन्फॉर्मेशन मिली थी उस पर वर्कआउट करके भिलाड़ में ये स्टोन के एक्वायरी में ये व्हीकल डाला था जो 45 फीट उसका डेप्थ है वाटर का उसके अंदर से वो व्हीकल निकाला है व्हीकल के डिक्की में ये बॉडी बरामद की गई है आगे की तपास में पता चलेगा कि उसका कारण क्या था और भी जो आरोपी अटक करने बाकी है उनसे उन पता चलेगा कि उसका कारण क्या है उसका मोटिव क्या होगा इसके बारे में तपास हो तपास में अभी तक चार आरोपियों को अरेस्ट किया है अभी तीन का नाम निष्पन्न हुआ है और उनके पास से और भी कुछ आरोपी का नाम सामने आ सकता है